टोन बहुत ज़्यादा चल रही है इस तरीके की, मैं आपको दिखाता हूँ। बहुत बंदों के पास आपने देखी होगी, फ़नी वॉइस है अबे यार, ये वाली रिंगटोन है, ठीक है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आप पहले डाउनलोड करना है इसको, ठीक है। और मैं बताता हूँ आपको कैसे सेट करनी है, ठीक है। तो दिखा देता हूँ आपको कैसे सेट करनी है वाली, ठीक है। लिंक में से आपको डिस्क्रिप्शन में जो मैंने लिंक दे रखा है वहाँ से आपको डाउनलोड कर लेनी है वॉइस। डाउनलोड करने के बाद